दोस्तों ये गाड़ी है 207 DI और ये गाड़ी अपने वर्कशॉप पे काम के लिए आई है। तो इसमें जो क्रेन से गाड़ी उठाई गई तो उसमें 2 डेंट आ गए मेजर डोर के ऊपर और फेंडर में, और काफ़ी इसमें वर्क करना बाकी है। तो ये गाड़ी का जो डेंट है आप देख सकते हो। ये गाड़ी जब रिस्टोरेशन के लिए आई है तो आपको हम पूरा वीडियो बताने की कोशिश करेंगे, स्टेप बाय स्टेप इसका काम कैसे हो रहा है। अब हाल फिलहाल 2-3 डेंट तो निकाल लिए हैं, अब बाकी का काम आप आगे की वीडियो में देखें।